हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपके साथ बस 5 मिनट में बनने वाले क्विक एंड इजी टी टाइम स्नैक्स की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। और ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। मैं इसे तोड़ कर दिखाती हूँ। ये अंदर से बिल्कुल फ्लफी है, स्पंजी है और ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी है और बहुत ही आसानी से बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में ये बनकर तैयार हो जाता है। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और पूरा वीडियो ज़रूर देखिए। तो सबसे पहले हम लेंगे एक मिक्सिंग बाउल, उसमें ऐड करेंगे दही। तो लगभग मैंने आधा कटोरी दही ली है। इसे अच्छी तरह से हमें फेंट लेना है। तो ये देखिए हमारी दही फेंट चुकी है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे मैदा। तो जितना हमने दही लिया है उतना ही हम मैदा लेंगे। और ये है 2 चम्मच चावल का आटा, आधा चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक, स्वाद के अनुसार हरी मिर्च। आप जितना तीखा खाना चाहते हैं उतनी हरी मिर्च इसमें डालें। और बारीक कटा हुआ हरा धनिया लगभग 2 चम्मच। और ये स्वाद अनुसार नमक। इन सभी चीजों को हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे पहले विक्स की हेल्प से। तो इस तरह से हमें इसे मिक्स कर लेना है। तो ये अच्छे से मिक्स नहीं हो पा रहा था, इसलिए मैंने अपने हाथों का यूज किया है। और इसे इस तरह से मैं मिक्स कर लूँगी। और मुझे अगर ज़रूरत लगेगी तो थोड़ा सा मैं पानी का भी यूज करूँगी। तो ये लिया है मैंने लगभग 2 चम्मच पानी। इसे भी इसमें ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से हमें इसे फेंट लेना है। तो ये देखिए बैटर बिल्कुल तैयार हो चुका है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। तो बस इसी तरह का बैटर हमें बनाना था जैसे आप गुलगुले बनाने के लिए बनाते हैं। तो लास्ट में हम इसमें ऐड कर देंगे आधा चम्मच खाने का सोडा और इसे भी अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। और हमारा बैटर स्नैक्स बनाने के लिए बिल्कुल अब तैयार है। कढ़ाई में मैंने तेल भी रख दिया एक तरफ गर्म होने के लिए। और आप बैटर की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। तो चलिए अब हम इन्हें फ्राई करते हैं। तेल बिल्कुल गर्म है, इसे हम मीडियम टू हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे। तेल बहुत ज़्यादा भी गर्म नहीं होना चाहिए और बहुत कम गर्म भी नहीं होना चाहिए। तो चम्मच की मदद से एक एक चम्मच बैटर मैं इस तरह से डाल दूंगी तेल में। आप शेप की चिंता ना करें, ये खुद ही बहुत अच्छा सा शेप ले लेगी। और जो हमने खाने का सोडा डाला है उस कारण से ये बहुत ही अच्छा फूलेगा। तो ये देखिए इस तरह से हम इसे दोनों तरफ से पलटते हुए बढ़िया सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया लगती है। आप इसे नारियल की चटनी, मूंगफली की चटनी के साथ सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगती है। ये एक साउथ इंडियन स्नैक्स है। तो ये देखिए मैंने फ्राई कर लिया है एक बैच। तो इस तरह से मैं सारे फ्राई कर लूँगी। और इसे एक टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा तेल है वो टिश्यू पेपर में ऑब्जर्व हो जाए। तो ये देखिए हमारे सारे स्नैक्स फ्राई हो चुके हैं। और ये देखिए ये अंदर से कितने फ्लफी हैं, कितने स्पंजी हैं, जैसे बिल्कुल ब्रेड की तरह। और ऊपर से बिल्कुल क्रिस्पी। हरा धनिया, अदरक, हरी मिर्च का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसमें। तो हमारा क्विक एंड इजी स्नैक्स बनकर बिल्कुल तैयार है 5 मिनट में। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलिए। बाय बाय, थैंक यू फॉर वॉचिंग।